लास्ट क्लास में अपन ने इलिप्स में क्या डिस्कस किया था? हम सर टैंजेंट्स खत्म किया था। ओके और होमवर्क में कुछ दिया था? यस सर, एलिप्स का इन चैप्टर एक्सरसाइज 1 एंड वो पैराबोला के क्वेश्चन एक्सरसाइज को डिस्कस करना मॉड्यूल को। कोई पोर्शन में डाउट पूछना है? यस सर, मॉड्यूल में डाउट सर। पैराबोला में, इलिप्स में? पैराबोला बताओ। यस सर, 1 सेकंड। एक्सरसाइज 1 में क्वेश्चन नंबर 32। क्वेश्चन नंबर 45 एंड एक्सरसाइज 1B में क्वेश्चन नंबर 7, क्वेश्चन 12, क्वेश्चन 18, क्वेश्चन 29, 30, 39, 45। विंडो टू जेई मेन में चलो पहले अपन ये डिस्कस कर लेते हैं फिर बताना। ओके यस सर। 1A में क्वेश्चन नंबर 32। द पैरामेट्रिक इक्वेशन ऑफ अ पैराबोला इज x equals to t square plus 1, y equals to 2t plus 1. Cartesian equation of its directrices. ये तो easy question हो गया. First, yes, I think I accidentally gave this. Yeah, this wasn't at all. Question number 45. If length of two segment of focal cord to the parabola y is equal to 8x is are 2 and 4, then value of a is length of lr of the parabola is 8a. Yes, sir. Parabola ka property 1 upon ps plus 1 upon qs is equal to 1 upon a. In this case 1 upon 2a ho jayega because wo property y is equal to 4ax ke liye hai. Yes, sir. I wanted to ask, how did we know that like the two segments were divided by the focus? Did the line, the length of the two segments of focal cord. Yes, sir. So the focal cord could be divided in any way, right? So how did we know that? Let's say this is focal cord. Then the two segments are PS and QS here. Okay, sir. Go on. Yes, sir. That was the doubt because it could be an two segments could be any two segments, right? मतलब in this case segment, although question को properly mention करना चाहिए कि which segments is it talking about, but अभी question का meaning यही है कि we have to take lengths of these segments. Otherwise हमने जैसे notes में भी लिखा हुआ है अपन properly क्या बोलेंगे? This property is a semi-latus rectum is harmonic mean of focal length या focal distances of end points of a focal cord. Yes, sir. Properly अपन focal distance word use कर सकते हैं, focal radius word use कर सकते हैं कि PS and QS are focal radii of points P and Q respectively, where PQ is a focal cord. One B में question number 7. If chord bipod MX plus is apparent right angle vertex of the parabola, then value of C is. ये result हमने एक question में use किया हुआ है that if chord joining T1 and T2
subtends right angle at focus. तो स्लोप ऑफ ओपी जो है ये 2/T1 आ जाएगा बिकॉज पॉइंट पी इज 80² / 280, तो स्लोप इज 2/81/81². सिमिलरली स्लोप ऑफ ओक्यू इज 2/T2. स्लोप ऑफ ओपी इनटू स्लोप ऑफ ओक्यू इक्वल टू -1 किया तो T1 T2 इक्वल्स टू -4 आ गया. यहां तक समझ आ गया? यस, आई कैन सॉल्व इट फर्दर. नाउ दैट फिक्स पॉइंट इज +4a, 0. तो दिस In this case, parabola standard ही है ना? हाँ, parabola standard है. तो chord 4a, 0 से pass करेगा. तो y equal to mx plus c को 4a, 0 से pass करा दो. Yes, sir. Question number 12 में. I'm sorry, this wasn't a doubt. I mismarked it. Question number 18. AB, ACR, tangent to parabola, y²/4x, L1, L2, L3 are lengths of perpendicular from A, B, and C. This is property. Length of perpendicular from A, B, and C. In this case, AB and AC, है ना? तो point is that ऐसा कोई diagram है. अभी क्वेश्चन के अकॉर्डिंग बी एंड सी आर पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट एंड ए इज दिस पॉइंट एंड परपेंडिकुलर ऑन एनी टेंजेंट. अगर हमने सिंपल केस रखने के लिए टेंजेंट को टेंजेंट एट वर्टेक्स लिया तो और इन वाले पॉइंट्स को T1 T2 ले लिया तो पॉइंट ए के कोऑर्डिनेट्स A T1 T2 A T1 C2 हो जाते. ज्योमेट्रिक मीन एंड द अरिथमेटिक मीन. तो ये जीएम आ जाएगा. ओके, यस सर. क्वेश्चन नंबर 29. द पोर्शन ऑफ अ टेंजेंट टू पैराबोला कट ऑफ बिटवीन द डायरेक्ट्रिक्स एंड द कर्व सबटेंड्स एंगल थीटा एट फोकस. अगेन दिस इज प्रॉपर्टी और वो अपन ने एक क्वेश्चन में प्रूफ भी कर रखा है कि पोर्शन ऑफ एनी टेंजेंट बिटवीन पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट एंड डायरेक्ट्रिक्स always subtends right angle at focus. ठीक है, और इसको हमने प्रूव कैसे किया था कि ये पैराबोला पे कोई भी टेंजेंट ड्रॉ किया और ये डायरेक्ट्रिक्स है, ये वाला पॉइंट को पी टी ले लिया, ये क्यू बोल दिया. तो इक्वेशन ऑफ टेंजेंट जो है वो TY=X+AT² इट्स इंटरसेक्शन पॉइंट विद डायरेक्ट्रिक्स. तो पॉइंट Q के कोऑर्डिनेट्स -A, Y का वैल्यू क्या आ गया? AT - A/T. ठीक है, अब अपन को P मिल गया, Q मिल गया और फोकस के कोऑर्डिनेट्स ऑलरेडी पता है. स्लोप ऑफ पी एस एंड स्लोप ऑफ क्यू एस फाइंड कर सकते हैं और जब इनका प्रोडक्ट फाइंड करोगे तो ये -1 आ जाएगा. दैट मीन्स पी एस एंड क्यू एस लाइंस आर परपेंडिकुलर टू ईच अदर. यस सर. एक मिनट, ये 90 नहीं है, 29 है. 29 के बाद 30. If three points E, F, G are taken on the parabola so that their ordinates are in GP. E वाले point को T1 लिया, E, F, G. G वाले point को T2 लिया. तो E के proper coordinates 81² / 281 हो गए और yes, इसके 82² / 282 हो गए. अब F वाला point since GP में है, ordinates GP में है, तो F वाले पॉइंट का ऑर्डिनेट 2a √T1 T2 हो गया GP से. Yes, sir. Now since F वाला पॉइंट इज लाइंग ऑन द पैराबोला y²=4ax तो पुट किया तो 4a T1 T2 = 4a α 4a² तो अल्फा का वैल्यू
t1 t2 आ जाएगा, तो f वाला पॉइंट जो है वो a t1 t2 कॉमा 2a√t1 t2 ऐसे आ जाएगा। अब क्वेश्चन है बोला देन द टेंजेंट्स एट e एंड g इंटरसेक्ट ऑन द इंटरसेक्शन पॉइंट ऑफ टेंजेंट्स एट t1 एंड t2 क्या होता है? at1 t2 comma 2at1 plus t at1 plus t2। ये मैच कर गया तो एफ से टॉप एफ आ जाएगा। यस सर। थर्टी नाइन में y2 = 4ax और x2 = 4ay इनका इंटरसेक्शन पॉइंट फाइंड कर लेंगे पहले, तो वो 0,0 और 4a,4a आ जाएगा। यस सर। तो इनके जो कॉमन कॉर्ड की इक्वेशन है ये वाली लाइन, ये y = x आ गई इन दोनों पॉइंट्स के हेल्प से। यस सर। नाउ दिस लाइन मतलब ये तो इसको चलो अपन ने लिखा कि x - y = 0 इक्वेशन नंबर 1, और क्वेश्चन ने भी ये लाइन बोल रखी है और उसको bx + cy + d = 0। So we have to compare the equations, right? Right. Okay, so I got it. b + c = 0 एंड d = 0 का इम्प्लीकेशन b + c² + d² = 0 हो जाएगा। यस सर। क्वेश्चन नंबर 45। टेंजेंट्स एट p एंड q ऑन द पैराबोला मीट एट t देन sp st sq आर इन gp। ये भी प्रॉपर्टी है। बहुत ज्यादा फ्रिक्वेंटली यूज में आती नहीं है तो अपन इसको याद ना रखें तो भी चलेगा, पर प्रूव करने के लिए क्या कि टेंजेंट्स एट पी एंड क्यू ठीक है एंड दीज टू टेंजेंट्स इंटरसेक्ट एट टी एंड एस इज फोकस। यहाँ पे कहीं फोकस मान लिया तो एस पी एस क्यू और एस टी डिस्टेंसेज ये हो जाएंगी। पी वाले पॉइंट को टी वन लिया, क्यू वाले पॉइंट को टी टू लिया, तो टी वाला पॉइंट at1 t2 comma at1 plus t2। एस टी डिस्टेंस तो डिस्टेंस फॉर्मूले से फाइंड करनी है। यस सर। And the PT and the QT would be A plus their X coordinate, right? Right. PT नहीं, PS. Yes, sir. PS into QS is equal to ST square आ जाएगा। Okay sir, yes. Exercise 1A 1B में कोई और doubt किसी को? Window to JMS में बताओ। Question number 4 and 8. So, question number 4 was like it was similar to a previous question. So now I got it. Only question number 8.
क्वेश्चन नंबर एट में इंटीग्रेशन का यूज है. यस सर दैट्स एंड सर लाइक y स्क्वायर पैराबोला वोंट इवन बी अ फंक्शन राइट सो हाउ वुड वी इंटीग्रेट इसको पार्ट्स में इंटीग्रेट करना पड़ेगा उसमें थोड़ा स्क्वाड्रेटिक का फॉर्मूला यूज होगा. अभी के लिए अपन अगर देखें तो y माइनस टू होल स्क्वायर इक्वल टू x माइनस वन. तो डायग्राम बनाएंगे तो इसका वर्टेक्स 1,2 पे है. ठीक है. अब पॉइंट 2,3 कुछ यहाँ पे हो जाएगा. इस पे जो टेंजेंट है इसका इक्वेशन टी इक्वल टू जीरो से आ जाएगा. तो वी हैव टू फाइंड दिस एरिया. ये पैराबोला का इक्वेशन गिवन है. इस पे 2,3 के लिए टेंजेंट का इक्वेशन t इक्वल टू 0 से फाइंड करेंगे. तो दिस इज 2y माइनस 2 टाइम्स y प्लस 3 3y प्लस 4 इक्वल्स टू x प्लस 2 अपॉन 2 माइनस 1. ये हो गया माइनस 6 प्लस 4 यानी कि माइनस 2 माइनस 2 प्लस 1 यानी कि माइनस 1 माइनस 1 का डबल. माइनस वन का डबल माइनस टू और माइनस टू माइनस टू माइनस फोर. देखना ये बन रहा है ना सिंपलीफाई करके. यस सर. अब ये जो शेडेड एरिया है इसको अपन इस तरह से फाइंड कर सकते हैं. दिस एरिया इज अच्छा ये वाला पॉइंट क्या आ रहा है. वैसे तो रिक्वायरमेंट नहीं है अगर अपन विद रिस्पेक्ट टू y इंटीग्रेट करेंगे तो. दिस पॉइंट इज 2,3 एंड दिस पॉइंट इज पुट y इक्वल्स टू 0 तो x का वैल्यू 5. x का वैल्यू 5. यस सर. अपर कर्व माइनस लोअर कर्व. अपर कर्व लाइन है. लाइन से एक्स का वैल्यू 2y माइनस 4 आ रहा है एंड लोअर कर्व पैराबोला है. पैराबोला से एक्स का वैल्यू y स्क्वायर माइनस 4y प्लस 5 आ रहा है. इसका इंटीग्रेशन एंड लिमिट्स जो है y इज वेरिंग फ्रॉम 0 टू 3. ये एरिया आ जाएगा. और ये एरिया With respect to अपन x भी find कर सकते थे. With respect to x अगर find करते हैं तो थोड़ा सा break करके दो अलग अलग integration में लिखना पड़ेगा. और with respect to y जो है वो एक साथ आ जाएगा. With respect to अगर x लिखना होगा मतलब ये तो actually थोड़ा अभी जब तुम area पढ़ लोगे तो समझ आ जाएगा. With respect to x अगर अपन बोलें तो देखो इस वाले point पे break किया तो इस triangle का area तो directly find कर सकते हैं half into base into height से. ठीक है. अभी हमें फिर ये वाला एरिया लिखना है और ऐसे ही ये वाला एरिया लिखना है. इन दोनों को विद रेस्पेक्ट टू एक्स लिखने के लिए पहले मैं बात कर रहा हूं इस वाले एरिया की. और ये वाला पॉइंट वन है तो दिस एरिया विल बी इंटीग्रेशन फ्रॉम 1 to 2. अपर कर्व यहाँ पे लाइन है और लाइन से वाई का वैल्यू x प्लस 4 अपॉन 2 आ रहा है. लोअर कर्व ये पैराबोला है. ये पैराबोला का मतलब y माइनस 2 होल स्क्वायर इक्वल टू x माइनस 1 है. और यहां से y का वैल्यू जो है
वो 2 + √(x-1) है, जबकि जो ये वाला एरिया है ये आएगा 1 to 5, अभी ओनली पैराबोला का विद एक्स एक्सिस एरिया फाइंड करना है, और पैराबोला से वाई का जो वैल्यू है वो 2 - √(x-1) है, ये विद रेस्पेक्ट टू एक्स एरिया है। दोनों को सॉल्व करोगे तो सेम आंसर आ जाएगा। तो एक बार यस जब इंटीग्रेशन पढ़ लोगे तो थोड़ा और ही बेटर समझ आ जाएगा। और कोई क्वेश्चन? नो सर, डायरेक्टली एक्सरसाइज 2 है। ओके, एक्सरसाइज 2 में बताओ। कैसा क्वेश्चन नंबर 4, 13, 17, 22, 25, 30, 37 and 39, 30 37 and 39। क्वेश्चन नंबर 13 में, इफ ए अपॉन बी रेस टू पावर 1/3, बी अपॉन ए रेस पावर 1/3 इज इक्वल टू दिस, देन इन दोनों का इंटरसेक्शन पॉइंट फाइंड करो और ये रिलेशन यूज कर लो। एक क्वेश्चन नंबर 4 भी है पहले, चलो पहले 13 की बात कर लेते हैं। 13 क्वेश्चन में वाई स्क्वायर इक्वल टू 4ax एंड एक्स स्क्वायर इक्वल टू 4by, इनका ओके एट अ पॉइंट अदर देन ओरिजिन इज ओके, इन पॉइंट्स पे एंगल ऑफ इंटरसेक्शन बताना है। तो वैल्यू पुट किया तो वाई के प्लेस पे एक्स स्क्वायर अपॉन 4b, ठीक है। अभी ऐसा ऐसा कोई डायग्राम है इस वाले पॉइंट पे, एंगल ऑफ इंटरसेक्शन का मतलब इस पॉइंट पे जो टू टेंजेंट्स होंगी उनका एंगल। तो अभी हमने सिंस इस पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स तो फाइंड कर ही लिए, एक्स कोऑर्डिनेट ये है, वाई कोऑर्डिनेट पैराबोला में प्रकट किया जाएगा। इन दोनों पॉइंट पे टेंजेंट का इक्वेशन टी इक्वल टू 0 से आ जाएगा, तो दोनों के यस सर, स्लोप मतलब कैलकुलेशन वाला क्वेश्चन हो गया, तो दोनों के स्लोप्स आ गए और टेंजेंट का वैल्यू मॉड ऑफ m1 - m2 / 1 + m1 - m2 से आ जाएगा। ठीक है, क्वेश्चन यस सर, नंबर 4 में, थ्रो द वर्टेक्स ओ ऑफ पैराबोला वाई स्क्वायर टू 4x, टू पार्ट्स ओपी एंड ओक्यू आर ड्रॉन, एंड सर्कल्स ओपी एंड ओक्यू एस डायमीटर इंटरसेक्ट इन आर। ठीक है, अभी क्वेश्चन ने आगे बोला कि θ1 θ2 and φ आर द एंगल्स मेड विद एक्स एक्सिस ऑफ टेंजेंट्स ओके एंड ओ आर द वैल्यू ऑफ cot θ1 cot θ2। पॉइंट पी को पी टी वन लिया,
पॉइंट क्यू को क्यू टी टू लिया, तो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग टेन थीटा वन इज स्लोप ऑफ टेंजेंट एट पी वन, तो टेन थीटा वन का वैल्यू वन अपॉइंट टी वन हो गया. यस सर. सिमिलरली टेन थीटा टू इज वन अपॉइंट टी टू. यस सर. सो cot theta 1 एंड cot theta 2 वुड बी टी वन टी टू. टी वन प्लस टी टू. यस सर. नाउ अभी डायग्राम तो ऑल्दो प्रॉपर नहीं है, बट अगर हमने ये ज्वाइन किया ओ आर को, तो एंगल ओ आर पी राइट एंगल है, समझ आ गया, बिकॉज डायमीटर पे बन रहा है सर्कमफेरेंस पे आर. एंगल ओ आर क्यू भी राइट एंगल है. तो कोलिनियर भी हो गए. एंड ओ आर इज परपेंडिकुलर टू ए बी पी क्यू. क्वेश्चन है स्लोप ऑफ ओ आर, टेन ऑफ फाइव डिफाइन किया है, देयरफॉर स्लोप ऑफ पी क्यू इज इक्वल माइनस कॉट फाइव, एंड स्लोप ऑफ पी क्यू जो है वो टू अपॉन टी वन प्लस टी टू होता है. यस सर. दैट मीन्स टी वन प्लस टी टू इज इक्वल टू माइनस टू टेन फाइव. दैट मीन्स कॉट थीटा वन प्लस कॉट थीटा टू is equal to minus 2 10 5. Yes, sir. Quarter. Question number 17. If normal to the parabola y square to 4x makes angle phi with its axis, then it will cut the curve again at an angle. Normal at T1 intersect the parabola again at T2. Then T2 is equal to minus T1 minus 2 upon T1. ठीक है? Yes, sir. Question ने बोला है कि normal का slope जो है वो tan phi है. That means slope of normal is minus T. तो minus T1 is equal to tan of phi. Yes, sir. Then it will cut the curve again at an angle. ये P T1 है जिस पे normal है. ये वाला point Q है. और question है हमें ये angle find करने को बोला है. इस angle का मतलब इस वाले point पे जो tangent बनेगा उस tangent का और इस नॉर्मल का एंगल फाइंड करना है. इसको अपन अभी थीटा बोल देते हैं और हमने क्यू वाले पॉइंट को टी टू बोल रखा है. तो स्लोप ऑफ टेंजेंट एट टी टू माइनस वन अपॉन टी टू हो जाएगा. तो एक स्लोप तो हमें माइनस टी पता है टी वन, एक स्लोप हमें माइनस वन अपॉन टी टू पता है, और इनके बीच में हमें टेन थीटा फाइंड करना है. और गिवन क्या क्या है? Given है कि T2 is equal to minus T1 minus 2 upon T1 and T1 का value minus 10 5. तो यहाँ calculation किया तो ये M1 minus M2 upon 1 plus M1 M2. ये 10 5 का वैल्यू आ जाएगा. अब आंसर किस फॉर्म में चाहिए? कौन सा क्वेश्चन था ये? 17. ओके, tan वर्स 2 tan 5 एंड सो ऑन चाहिए. तो सिंपलीफाई किया इसे, अब t2 की जगह ये बेकार सा पुट करना पड़ेगा. क्या
कोई कैलकुलेशन मिस्टेक है क्या? इफ अ नॉर्मल टू पैराबोला मेक्स एन एंगल फाई विद इट्स एक्सिस दैट मींस माइनस टी वन इज इक्वल टू टेन फाई देन इट विल कट कर्व अगेन एट एन एंगल. तो हमें ये थीटा एंगल फाइंड करना है. तो स्लोप ऑफ टेंजेंट एट टी टू इज माइनस वन अपॉन टी टू एंगल बिटवीन दीज लाइन एम वन माइनस एम टू अपॉन वन प्लस एम वन एम टू. इसका एलसीएम लिया तो ये टी वन टी टू माइनस वन अपॉन वन अपॉन टी वन प्लस टी टू हो गया. ठीक है, इस कंडीशन की हेल्प से टी वन टी टू का वैल्यू माइनस टी वन स्क्वायर माइनस टू आ रहा है और टी वन प्लस टी टू का वैल्यू टू अपॉन टी वन टी टू आ रहा है विद नेगेटिव साइन. तो यही क्या है? इन्होंने आंसर क्या गिवन है एक बार वो बताना. अगर अपन उसके ऑप्शन टैन इनवर्स ऑफ हाफ टैन फाइव हाफ टैन फाइव मतलब इनका टैन थीटा का वैल्यू हाफ टैन फाइव मतलब कि माइनस टी बाय टू हो गया. अब ये हो सकता है कि इन्होंने सिंस मेंशन तो किया नहीं है बट मान लें कि लेट्स से कि ये फाई जो है वो एक्यूट एंगल है. दैट मींस क्वेश्चन ने ये फाई बोल रखा होगा. इफ दिस इज फाई तो यहाँ पे एक्चुअल में अब माइनस आ जाएगा यानी कि एम वन जो है वो अब प्लस टी वन हो जाएगा. तो अभी ये हो गया प्लस और ये हो गया माइनस. ठीक है, नाउ दिस इज टी वन टी टू प्लस वन अपॉन टी वन माइनस टी टू. यस सर. बट अभी भी तो कैलकुलेशन कैसे सॉल्व करेंगे सिंपल हो जाए. कैलकुलेशन वाइज टी टू का वैल्यू पुट करेंगे तो बेकार ही लग रहा है. चलो कर करके देख लेंगे. टी वन इंटू माइनस टी वन माइनस टू अपॉन टी वन प्लस वन अपॉन टी वन माइनस माइनस टी वन माइनस टू अपॉन टी वन. तो माइनस टी वन स्क्वायर माइनस टू प्लस वन अपॉन टी वन प्लस टी वन टू टी वन प्लस टू अपॉन टी वन. एलसीएम लिया तो टी वन स्क्वायर प्लस वन अपॉन टी वन स्क्वायर प्लस वन. हाँ वही आप ठीक है. एक्यूट एंगल मतलब क्वेश्चन में मेंशन होना चाहिए कि phi is an acute angle. Yes, sir, got it. Question number 22. P alpha beta be any point on parabola y square equal to 4x. M is foot of perpendicular from focus to the tangent.
perpendicular from focus upon any tangent always lies at tangent vertex. तो M वाला point अभी y axis पे lie करेगा. Yes sir. Now maximum value of area of triangle PMS. इस वाले point को t लिया. तो tangent ty is equal to x plus at square. That means point M के coordinates. Put x equal to 0, y का value at आ रहा है. फोकस जो है ए कॉमा जीरो है. तो ट्राइंगल PSM का एरिया हाफ ए जीरो जीरो एटी स्क्वायर 280 और ए जीरो से ए स्क्वायर टी माइनस ए स्क्वायर टी क्यूब माइनस टू ए स्क्वायर टी. इसका भी मॉड ले लेंगे तो ये आ रहा है ए स्क्वायर बाई टू और माइनस कॉमन लिया टी इंटू टी स्क्वायर प्लस वन. ठीक है. नाउ वी हैव टू मैक्सिमाइज दिस एरिया. दिस इज अ फंक्शन ऑफ टी. डिफरेंशिएट किया ये तो कभी जीरो हो ही नहीं रहा. क्वेश्चन है बोल रहा है अपन को गिवन दैट पी अल्फा बीटा एंड बीटा बिलोंग्स टू जीरो टू टू और ए का वैल्यू भी वन गिवन है. तो जो पॉइंट बी का पॉइंट पी का वाई कोऑर्डिनेट है वो हो जाएगा 280 2t. 2t अगर जीरो से टू लाई कर रहा है तो इसका मतलब कि टी का वैल्यू जीरो टू वन लाई कर रहा है. Yes, sir. तो ये एक्सप्रेशन सिंस डेरिवेटिव जो है वो ऑलवेज पॉजिटिव आ रहा है तो एफ ऑफ टी इज एन इंक्रीजिंग फंक्शन. यस सर. तो एफ ऑफ जीरो इज मिनिमम एंड एफ ऑफ वन इज मैक्सिमम. तो एरिया मैक्सिमम वन आ रहा है. ठीक है. क्वेश्चन नंबर 22 के बाद 25, 30, 37, 39. ट्वेंटी फाइव में अ पैराबोला दिस क्रॉसेस एक्स एक्सिस एट ए एंड बी. A variable circle is drawn passing through A and B. The length of a tangent from origin to the circle. Got it? Yes, sir. S is focus of the parabola y square equal to 4ax and x is foot of directrix PP dash double ordinate. Px meets the curve again at Q.
देन पी डैश क्यू विल ऑलवेज पास थ्रू, मतलब देख के लग रहा है फोकस से पास करता होगा लेकिन ये प्रूव करना पड़ेगा. यस सर. तो उसके लिए पॉइंट पी को पी टी लिया, दैट इज 80 square comma 280. पॉइंट एक्स माइनस ए कॉमा जीरो है ही, तो इक्वेशन ऑफ पी एक्स आ जाएगा, वाई माइनस वाई वन इक्वल्स टू वाई टू माइनस फाइव वन अपॉन एक्स टू माइनस एक्स वन, एक्स माइनस एक्स वन. अब पॉइंट, अच्छा इसका इंटरसेक्शन पॉइंट क्यू फाइंड करने के लिए तो कैलकुलेशन करनी पड़ जाएगी. ऐसे मान लो ये टी वन है और ये टी टू है, ठीक है. तो पी टी वन वाला पॉइंट आ गया 81 square comma 281, ऐसे क्यू टी टू वाला पॉइंट आ गया. इक्वेशन ऑफ कॉर्ड जॉइनिंग टी वन एंड टी टू, 2x minus t1 plus t2y plus 2a t1 t2 equals to 0. माइनस ए कॉमा जीरो से पास कराया तो टी वन टी टू का वैल्यू 10 आ गया, ठीक है. ये कंडीशन आ गई. यस. अब क्वेश्चन ने बोला है कि पी डैश, पी डैश वाली पॉइंट का पैरामीटर माइनस टी वन हो जाएगा, तो इक्वेशन ऑफ पी डैश क्यू विल बी 2x minus t1 plus t2y minus 2a t1 t2 equals to 0. समझ आ गया? Yes, sir. Since t1 t2 का वैल्यू 1 है तो नाउ दिस इज समझ आ गया इन टर्म से. अब t1 t2 कुछ भी हो जाए, this line always passes through focus a comma zero. Yes, sir. Total number of chords that can be drawn from point a comma to the circle such that they are bisected by the parabola. Total number of chords drawn from the circle, they are bisected by the parabola. यानी कि जो कॉर्ड का मिड पॉइंट है वो पैराबोला पे लाई करेगा, ठीक है. और कॉर्ड जो है वो सर्कल की कॉर्ड है. लेट मिड पॉइंट बी 80 square comma 280. तो इक्वेशन ऑफ कॉर्ड of circle x square plus y square equal to 2a square is, by using t equal to s1, this is 80 square x plus 280 y equals to 80 square whole square plus 280 whole square. ये अपने t equal to s1 से chord का equation लिखा. Yes sir. एंड क्वेश्चन के अकॉर्डिंग दिस कॉर्ड इज पासिंग थ्रू ए कॉमा ए, तो ए कॉमा ए से पास किया तो ये है 80 square a square t square plus 2a square t equals to a square t raised to power 4 plus 2a square t raised to power 2. ए स्क्वायर हटा दिया सारा तो ये बन गया टी रेस टू पावर 4 प्लस 2t स्क्वायर माइनस टी इक्वल्स टू 0. डिग्री 4 की इक्वेशन है. अब इसके जितने रियल रूट्स आ रहे हैं उतना आंसर हो जाएगा. तो इसमें से जब टी कॉमन लिया तो ब्रैकेट में टी क्यूब प्लस 2t माइनस 1 बनेगा. यस सर. t
क्यू प्लस टू टी माइनस वन वाला जो फंक्शन है ये ऑलवेज इंक्रीजिंग फंक्शन है. यस सर. दैट मीन्स दिस क्यूबिक हैज ओनली वन रियल रूट. नॉर्मल सेट थ्री पॉइंट पी क्यू एंड पैराबोला मीटर पॉइंट ए एस बी फोकस एस पी एस क्यू एस आर इज इक्वल टू बी टाइम्स एस ए स्क्वायर. अब वो तो सारे पॉइंट जैसे पी क्यू और आर को टी वन टी टू एंड टी थ्री ले लिया. यस सर. T1 plus T2 plus T3 zero हो जाएगा because ये co-normal points हैं. These points normal at these points intersect at point A. तो अगर अपन T1 और T2 के terms में लिखें point A के coordinates, तो ये हो जाएगा A times T1 square plus T2 square plus T1 T2 plus 2 comma minus A T1 T2 T1 plus T2. ये A point हो गया और S point focus है. ठीक है. अब एस पी एस क्यू और एस आर डिस्टेंसेस तो ए प्लस ए टी वन स्क्वायर एंड सो ऑन आ जाएंगी. यस सर. मेन प्रॉब्लम है एस ए डिस्टेंस फाइंड करना. एस ए डिस्टेंस को फाइंड करने का कोई सिंपल मेथड है क्या? सिंस T1 प्लस T2 प्लस T3 जीरो है तो T1 प्लस T2 होल स्क्वायर इज इक्वल टू T3 स्क्वायर हो गया. यहाँ पे अगर अपन ये चेंज करें तो T1 स्क्वायर प्लस T2 स्क्वायर को हम T1 प्लस T2 होल स्क्वायर माइनस 2 T1 T2 ऐसे लिख सकते हैं और y कोऑर्डिनेट जो है वो माइनस ए टी वन टी टू टी थ्री ये बन जाएगा प्लस हो जाएगा टी वन प्लस टी टू की जगह माइनस टी थ्री. ठीक है. अब a पॉइंट ये आ गया एस ए डिस्टेंस दिस नंबर माइनस फोकस यानी कि a टाइम्स टी वन प्लस टी टी वन प्लस टी टू को हमने टी थ्री लिखा. I'm sure the next calculation part I can do it on my. हाँ इसमें कैलकुलेशन में भी क्या जैसे ये T3 रेस्ट पर 4 लिखा हुआ है इसको हम T3 स्क्वायर लिख लेंगे और जो T3 एक है इसको हम T1 plus T2 होल स्क्वायर लिख लेंगे. Yes sir. ऐसे लिखोगे ना तो ये वाला टर्म यूज में आ जाएगा कैंसिल हो जाएगा. In fact हम डायरेक्टली इसको चलो एक ही बात पड़ेगी वो तो. ठीक है. तो ये अब इसके मतलब जो भी है रिलेशन इक्वल आ जाता होगा मोस्ट प्रोबेबली.
और कोई डाउट किस पूछना है एक्सरसाइज 2A में? एक्सरसाइज 2B सॉल्व किया है? यस सर, मतलब आधा किया है, बस थोड़ा सा एंड का बाकी। चलो फिर अपन एक्सरसाइज 2B का नेक्स्ट क्लास में ले लेंगे डाउट, ठीक है? ओके सर, यस सर। एंड सर, एलिप्स का भी चैप्टर एक्सरसाइज 1 होमवर्क था, उसमें बस दो क्वेश्चन है। हाँ वो बता दो। यस सर, 1 सेकंड। So question 17 and 18. 17 का तो आंसर इनकरेक्ट है। और 17 में जो लाइंस हैं, मतलब यहाँ पे जैसे जो 13 वाला क्वेश्चन है इसमें लिखा हुआ है 3 times x + y - 5 whole square +2 times x - y + 7 whole square = 6 डिवाइड we'll क्या करें? divide by 3, the equation by 3. 6 से डिवाइड किया बने दो। तो यहाँ पे सिंस अब 3 यहाँ पे है, दैट मींस ये जो लाइन है ये माइनर एक्सिस हो गई। Yes, sir. And the second one is major. So intersection point will give us the center. Right. बट जो क्वेश्चन नंबर 17 है इसने पूछा गया है इक्वेशन ऑफ लेटेस्ट रेक्टम, लेटेस्ट रेक्टम विल बी पैरेलल टू माइनर एक्सिस। यस सर, बट ऑल ऑप्शंस जो गिवन है वो एक्स प्लस वाई इक्वल टू समथिंग गिवन है, यस सर, तो वो रॉन्ग दे रखा है क्वेश्चन नंबर 17, ठीक है? यस सर। बट गिवन डेटा से एलआर कैसे फाइंड करेंगे कि हमने मेजर एंड माइनर एक्सिस के इक्वेशन फाइंड कर ली तो इन दोनों का सेंटर से पास करने वाला मैक्सिमम लेंथ का कॉर्ड तो मेजर एक्सिस है, यस सर, और मिनिमम लेंथ का कॉर्ड माइनर एक्सिस है, ठीक है? यस सर। अभी हमने इस पे कोई भी एक पॉइंट ले लिया पी r cos theta comma r sin theta because center of this ellipse is 0, 0. I'm sorry, it's an ellipse, so you have taken the parametric form of नहीं, अभी पहले उसकी बात अभी मैं करता हूँ, but center of yes, this sir. ellipse is 0, 0, ये समझ आता है? Yes, sir. We can find the center by partial differentiation. Yes, sir. अभी जो ये मैंने r cos theta r sin theta ले, ये actual में 2D सिस्टम में लाए करने वाला कोई भी एक पॉइंट है जिसका ओरिजिन से डिस्टेंस r यूनिट है। ओके सर, या तो वी हैव कंसीडर्ड दैट, लेट्स से कि दिस पॉइंट लाइज ऑन दिस एलिप्स, इफ दिस पॉइंट इज ऑन दिस एलिप्स देन 5r² cos² θ + 6r² sin θ cos θ + 5r² sin² θ = 1 = 8. Therefore, yes, r² is equal to 8 upon 5 plus 3 sin 2 theta. Yes, sir. Therefore, r² maximum that will be equal to a² for ellipse will be 8 upon 5 minus 3. And yes, r² minimum
that is b square and that is equal to 8 upon 5 plus 3. Yes, okay, got it. I'm sorry, that was it for the homework. Okay. तो लास्ट क्लास में हमने इलिप्स में अप टू टेंजेंट सारा कवर कर लिया, राइट? यस सर. नाउ सेम एज पैराबोला. अच्छा, जस्ट वन टर्म और कंफर्म करना कि हमने डायरेक्टर सर्कल नोट कर लिया था. यस सर. ओके, नाउ नेक्स्ट इन दिस चैप्टर इज कॉर्ड ऑफ कॉन्टेक्ट. Equation of chord of contact is in terms SS1, of SS1 is equal to T square. ये किसका equation बोला? I'm so sorry, that was pair of tangent. For chord of contact is T is equal to S1. नहीं. Chord with given middle point is T is equal to S1. Achha, yes, sir. Yeah. So, ye sare second degree curves ke liye same applicable hai. Yes, sir. Question ka type bhi same hi hai, thoda bahut variation ho jayega bas. Jaise ab ek basic question to ye hai. Tangents are drawn from points on the line y equal to x plus 2. तो अब ये लाइन कहीं भी वो मैटर नहीं करेगा, इसको कट कर रही है या टच कर रही है या बाहर से पास कर रही है. बट लेट्स सी कि अभी लाइन मान लो कुछ ऐसे है. वैसे तो x इक्वल टू 0 पे y 2 और y इक्वल टू 0 पे x 2 माइनस 2. तो ये लाइन गिवन तो ये है कुछ, ऑल्दो मैटर नहीं करेगा इसका पोजीशन. क्वेश्चन ने बोला है कि इस लाइन पे जो इनफिनिट पॉइंट्स हैं उनसे हमने टेंजेंट्स ड्रॉ की एंड उन टेंजेंट्स का कॉर्ड ऑफ कांटेक्ट, जो डिफरेंट डिफरेंट टेंजेंट्स आएंगी बट उन सबका जो कॉर्ड ऑफ कांटेक्ट वो भी डिफरेंट आएगा, बट वो कॉर्ड ऑफ कांटेक्ट एक फिक्स पॉइंट से पास कर रहा है. वी हैव टू फाइंड कोऑर्डिनेट्स ऑफ दैट पॉइंट. मेथड क्या लेंगे? Sir, we could consider a point on the given line as h and k and find the corresponding tangent. H k में तो क्या 2 unknown हो जाएंगे. H comma in terms of h find करने, यानी कि alpha comma alpha plus 2 ले लें पॉइंट को. Yes sir, we could. Yes sir.
तो फ्रॉम दिस पॉइंट कॉर्ड ऑफ कॉन्टेक्ट का इक्वेशन लिख लेंगे t is equal to 0. So x alpha plus 2 alpha plus 2y minus 4 is equal to 0. ठीक है, we can write this line as now 4y minus 4 plus alpha times x plus 2y equals to 0. Yes sir. This is written in form of L1 plus K family of line equal to 0. And such line always passes through a fixed point. That fixed point is? Intersection point of L1 and L2. Intersection point of L1 and पोल पोलार का साथ प्रॉब्लम ये है कि पोल पोलार का जो डेफिनेशन है वो याद नहीं रहता, बट अगर तुम प्रॉपर डेफिनेशन से जाओगे और इस स्टेटमेंट को कंपेयर करोगे तो गिवन लाइन इज पोलार एंड दैट फिक्स पॉइंट इज पोल. तो यहाँ पे हम पोल पोलार का यूज करके भी वो पॉइंट फाइंड कर सकते हैं कि लेट्स से कि कोऑर्डिनेट्स ऑफ पोल जो फाइंड करना है बी सम एच कॉमा के, तो इक्वेशन ऑफ पोलार इज टी इक्वल्स टू 0 वेयर we put h and k. So for this ellipse ye ban jayega equation. Yes sir, and then we can compare it. Compare. So, given line is x minus y equals to minus 2. So compare kar lenge. So compare kiya. So h upon 1 is equal to 2k upon minus 1 is equal to 4 upon minus 2. So h ka value minus 2 or k ka value 1 aa gaya. Yes sir. कुछ समझ आ रहा है क्या करना है इस क्वेश्चन में?
Yes, sir. We'll use the parametric form of parabola to get the equation of tangent, and we'll solve that with the given equation of ellipse to get two values of x or two values of y. That will be very lengthy method. क्वेश्चन है फिर फाइंड करने को क्या बोला क्वेश्चन है बोला वी हैव टू फाइंड लोकस ऑफ इंटरसेक्शन पॉइंट ऑफ टेंजेंट्स एट ए एंड बी लेट इंटरसेक्शन पॉइंट बी पी एच कॉमा के मतलब अगर अपन डायग्राम से देखेंगे तो डायग्राम से वैसे कुछ खास बेनिफिट है नहीं कि एक एलिप्स है और एक पैराबोला है पैराबोला के कोई भी एक पॉइंट पे टेंजेंट एलिप्स को ए एंड बी पे कट करती है फिर इन ए एंड बी पे ड्रॉन टेंजेंट्स के इंटरसेक्शन पॉइंट का लोकस फाइंड करना है ठीक है तो हमने पॉइंट पी को एच कॉमा के लिया फोर पॉइंट पी लाइन ए बी इज कॉर्ड ऑफ कॉन्टेक्ट यस सर तो ए बी का इक्वेशन लिखा दैट इज एच एक्स बाई ए स्क्वायर प्लस के वाई बाई बी स्क्वायर इक्वल टू वन ठीक है Now this line is tangent of the parabola. Yes, so this equation and y square equal to 4ax would give us a perfect square equation. Right. That means ab hum is equation a discriminant would be zero. Zero. But again, since parabola is standard parabola मतलब वो method correct है कि हम यहाँ से y का value find करके parabola के equation में put करेंगे x में quadratic बनाएंगे उसका d zero कर लेंगे वहाँ से correct answer आ जाएगा but और simple क्या कि since parabola standard parabola है तो हम parabola के tangent से इस line को compare कर सकते हैं थोड़ी calculation better हो जाएगी yes sir अब tangent को point form में लो sorry slope form में लो या parametric form में लो एक ही बात है तो अगर अपन ने ty is equal to x plus at square लिया और compare किया और compare करके t को eliminate कर लेंगे तो first and last से t का value a upon h आ गया और first and second से t का value minus b square upon a square h upon k आ गया ठीक है यस सर मेरे पास जो आंसर लिखा है वो वाई स्क्वायर में लिखा है मैंने कोई कैलकुलेशन मिस्टेक तो नहीं की टी वाई इज इक्वल टू एक्स प्लस एटी स्क्वायर तो एच एक्स अरे उल्टा कर दिया ना मैंने एक्स के कोफिशियंट को वाई से कंपेयर कर दिया ये वाला जो कैलकुलेशन है यहाँ पे और सारे हटाना पड़ेगा पाई का कोफिशिएंट जो है वो k अपॉन b स्क्वायर इनटू t आएगा एंड कोफिशिएंट ऑफ x
एच अपॉन ए स्क्वायर इंटू माइनस वन आएगा. तो फर्स्ट और लास्ट से फर्स्ट और लास्ट से टी का वैल्यू बी स्क्वायर अपॉन ए के, और सेकंड फर्स्ट और सेकंड से टी का वैल्यू ठीक है. यस सर. अब सर वील यूज द पेयर ऑफ टेंजेंट्स फॉर्मूला देन वी कैन गेट द स्लोप्स ऑफ टू बोथ द लाइंस एंड गेट द वैल्यू ऑफ थीटा बिटवीन. करेक्ट है, बट समटाइम्स ऑब्जर्वेशन काफी इंपॉर्टेंट है. इन दिस केस गिवन पॉइंट लाइज ऑन डायरेक्टर सर्कल ऑफ द एलिप्स. ओके यस सर. सो द एंगल वुड बी पाई बाय 2. पाई बाय 2.
फॉर एलिप्स T1 T2 इज इक्वल टू -1 इज नॉट वैलिड राइट नो एलिप्स में तो पैरामेट्रिक फॉर्म भी थीटा की टर्म्स में है ना अच्छा यस सर हां तो इस स्टेटमेंट के अकॉर्डिंग डायग्राम ये है कि इफ टेंजेंट्स ड्रॉन फ्रॉम पॉइंट टी ऑन द डायरेक्ट्रिक्स देन देयर कॉर्ड ऑफ कांटेक्ट ऑलवेज पासेस थ्रू फोकस यही इस स्टेटमेंट का रिवर्स स्टेटमेंट हो गया यस सर एनी पॉइंट ऑन द डायरेक्ट्रिक्स कैन बी टेकन एज ए अपॉन ई कॉमा बीटा यस सर इक्वेशन ऑफ कॉर्ड ऑफ कॉन्टेक्ट लिख लो और ये शो कर दो कि ये फोकस से पास कर रही है यस सर ये सेम स्टेटमेंट पैराबोला के लिए भी एप्लीकेबल है यस सर पैराबोला में एक पॉइंट और एक्स्ट्रा आ जाता है क्या कि दीज टेंजेंट्स विल बी परपेंडिकुलर टू ईच अदर यहाँ पे राइट एंगल पे नहीं है बट पैराबोला में व्हेनेवर टेंजेंट्स आर ड्रॉन एट एंड पॉइंट्स ऑफ अ फोकल कॉर्ड देन दीज टेंजेंट्स विल ऑलवेज बी परपेंडिकुलर टू ईच अदर एंड इंटरसेक्ट ऑन डायरेक्ट्रिक्स डायरेक्ट्रिक्स इज द डायरेक्टर सर डायरेक्टर सर्कल ऑफ द पैराबोला Sir, so t is equal to s1. अभी क्या हो रहे I'm sure we could compare
The slopes only. Yes, sir. ये जो कॉर्ड है, ये वाला जिसका इक्वेशन है, इस लाइन का स्लोप क्या है? एच बी स्क्वायर अपॉन ई के, ई स्क्वायर के माइनस एच बी स्क्वायर अपॉन ई के स्क्वायर, ई स्क्वायर के. ये हो जाएगा ना माइनस कोफिशिएंट ऑफ एक्स अपॉन कोफिशिएंट ऑफ वाई. Yes, sir. So, like we got the answer. So, locus आ गया y is equal to some constant into x. और this line always passes through center of the ellipse. Yes, sir. And जो question का statement है, this is definition of diameter of any curve. Yes, sir. तो अब यहाँ से property बन गई कि diameter of ellipse always passes through center of the ellipse. Diameter which is parallel to the chords which are bisected by the other diameter is called conjugate diameter of that diameter. इस statement को एक बार diagram से देखना कि ये जो अपने diagram में अभी इसको PQ बोल देते हैं कि जो PQ diameter है ये red वाले जो chords हैं इनको bisect कर रहा है. Yes, sir. अब red वाली chords के parallel भी अगर हम कोई एक diameter बना लें और डायमीटर का मतलब कि वो सेंटर से पास करेगा, तो मान लो ये कोई लाइन है
और ये सेंटर है, तो दिस वन इज कॉल्ड, इसको हम अगर ए बी बोल देते हैं, तो ए बी एंड पी क्यू आर कॉन्जुगेट डायमीटर्स ऑफ ईच अदर। अभी डायग्राम के अकॉर्डिंग स्टेटमेंट देखो, अ डायमीटर यानी कि हम ए बी डायमीटर की बात कर रहे हैं, विच इज पैरेलल टू द कॉर्ड्स विच आर बाइसेक्टेड बाय द अदर डायमीटर, अदर डायमीटर इन दिस केस पी क्यू है, इज कॉल्ड कॉन्जुगेट डायमीटर ऑफ द गिवन डायमीटर, जो भी अदर डायमीटर है। Slopes of two conjugate diameters are m1 and m2. Then m1 into m2 is equal to minus b square upon a square, and this number can never be equal to 1. Therefore, these two diameters are never perpendicular to each other. क्योंकि हम ellipse की बात कर रहे हैं, तो ellipse में a और b कभी equal हो ही नहीं सकता, और a और b equal नहीं है. That means these two lines are not perpendicular to each other. समझ रहे हो इस क्वेश्चन में क्या करना है? Yes, I got the answer 32y minus 9x is equal to 0. ये किसका आंसर है? कॉन्जुगेट डायमीटर का? Yes, sir. The length, sorry, I from the equation. Since m1 is given as minus 2 and m1 m2 is equal to minus 9 upon 16, so m2 ka value 9 upon 32 ho jayega. So ye tumne and so we can now plug that into the ellipse, so you'll get 2 points and right we can find x square by 16 plus y square
वाई स्क्वायर के प्लेस पे हम अगर ये पुट करेंगे तो 9x² / 32², अरे थोड़ा कैलकुलेशन बेकार ही हो गया। अच्छा, could we use √(1+m²) times Δx² to find the length? हाँ, use कर सकते हैं, but यहाँ पे मतलब in this case सारा कुछ in terms of x square only आ रहा है। Yes sir. तो x का value आ जाएगा ना? Yes sir. But in numbers का calculation लेना पड़ेगा। 16 भी common लिया, तो ये 1+64 लिखा हुआ है, 9+64 लिखा हुआ है। x का ये वैल्यू आ गया एंड लेंथ ऑफ कॉर्ड इज अब चाहे तो 1+m, चलो डेटा बेकार ही है ये। बिकॉज अब स्लोप का भी स्क्वायरिंग करना है तो 81/1024 हो जाएगा। ऐसे आ रहा है कुछ, पर ठीक है। अपन ने कॉन्जुगेट डायमीटर फाइंड किया, तो कॉन्जुगेट डायमीटर भी एक कॉर्ड ही है और हमें वो कॉर्ड का लेंथ फाइंड करना है। डायमीटर पे और तो कोई खास क्वेश्चन बनता नहीं है। नाउ नेक्स्ट इज नॉर्मल्स। हमने जैसे पैराबोला में भी सारा ये इसी ऑर्डर में डिस्कस किया कि पहले पैराबोला, फिर उसके बाद पॉइंट एंड पैराबोला, फिर लाइन एंड पैराबोला में टेंजेंट्स की बात कर ली, फिर डिफरेंट टाइप के कॉर्ड्स एंड देन नॉर्मल्स। अब नॉर्मल में पैराबोला में तो क्या था कि क्यूबिक बन जाती है, तो क्यूबिक को सॉल्व करना रिलेटिवली मतलब अपन सॉल्व कर सकते हैं। यहाँ पे एम में -4 की इक्वेशन बनेगी, उसको सॉल्व करना और भी कॉम्प्लिकेटेड है। तो नॉर्मल का कोई बहुत ज्यादा क्वेश्चन एलिप्स पे आते नहीं है, मेनली जो नॉर्मल का क्वेश्चन आएगा वो पैराबोला पे ही आएगा। और बाय चांस कभी आ भी रहा है तो कंसेप्ट वाइज सेम है और हम इक्वेशंस भी सेम मेथड से ही लिखेंगे। फॉर एग्जांपल कि फर्स्ट इक्वेशन ऑफ नॉर्मल इज इन पॉइंट फॉर्म, I'm sure we find the equation of tangent and the slope of that perpendicular perpendicular slope. और वो पॉइंट P x and y1 से ही पास करिए, करेक्ट? Yes, sir.
टेंजेंट का इक्वेशन एक्स एक्स वन बाई ए स्क्वायर प्लस वाई वाई वन बाई बी स्क्वायर इक्वल टू वन आएगा टी इक्वल टू जीरो से, तो उसके परपेंडिकुलर लाइन ए स्क्वायर एक्स बाई एक्स वन की हमने क्या यूज किया कि ए एक्स प्लस बी वाई प्लस सी इक्वल टू जीरो के परपेंडिकुलर लाइन एक्स अपॉन ए माइनस वाई अपॉन बी इज इक्वल टू सम कॉन्स्टेंट। तो टेंजेंट था एक्स एक्स वन बाई ए स्क्वायर प्लस वाई वाई वन बाई बी स्क्वायर इक्वल टू वन, तो इसके परपेंडिकुलर यहाँ से यहाँ आने के लिए अपने क्या किया था कि एक्स का जो कोफिशियंट मल्टीप्लीकेशन में है वो डिविजन में चला गया, ऐसे ही वाई का भी, और बीच में साइन जो था वो चेंज कर दिया। तो ऐसे इसको लिखेंगे तो दिस इज नाउ ए स्क्वायर एक्स अपॉन एक्स वन माइनस बी स्क्वायर वाई अपॉन वाई वन इज इक्वल टू सम कॉन्स्टेंट एंड दिस लाइन इज पासिंग थ्रू पॉइंट एक्स वन वाई वन। तो देखो एक्स वन वाई वन से पास कराया तो लैम्डा का वैल्यू ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर आ गया। यस सर, ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर को हम ए स्क्वायर ई स्क्वायर लिख सकते हैं क्या? यस सर। नहीं, ए स्क्वायर ई स्क्वायर ओनली फर्स्ट इलिप्स के लिए है, और अभी हमने जो इलिप्स लिखा है उसमें ए इज ग्रेटर देन बी है या ए लेस देन बी है ये मेंशन नहीं किया। ओके यस ठीक है, और इसीलिए हमने जैसे एनसीईआरटी अगर तुम देखोगे तो एनसीईआरटी में क्या कर रखा है कि जो इलिप्स टू का इक्वेशन है वो एक्स स्क्वायर अपॉन बी स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर अपॉन ए स्क्वायर इक्वल टू वन करके बोला है, और उसमें अभी मतलब एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग इलिप्स वन टू इलिप्स टू में जाने के लिए ओनली एक्स एंड वाई को इंटरचेंज करना है, और हमने डिस्कस किया है इलिप्स टू का इक्वेशन ऐसे, और हमने जो डिस्कस किया उसके अकॉर्डिंग ई वन टू ई टू के लिए एक्स एंड वाई को इंटरचेंज करना है एंड ए एंड बी को इंटरचेंज करना है। तो अभी स्टार्टिंग में तो लगता है कि ये वाला कंसेप्ट ज्यादा सिंपल है बिकॉज ए की चेंज करना है, बट एक्चुअली अगर हम टेंजेंट की या नॉर्मल की या कोई भी और इक्वेशन फाइंड करेंगे तो हमें फिर इसके लिए अलग फाइंड करनी पड़ेगी इसके लिए, और फर्स्ट वाले की अलग फाइंड करनी पड़ेगी। तो हमने क्या किया इक्वेशन को सेम रखा दिखने में, जिससे कि टेंजेंट एंड नॉर्मल का इक्वेशन भी एग्जैक्टली सेम बन जाएगा। अब वो ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर का वैल्यू डिपेंड करेगा कि ए बी से ग्रेटर है या ए बी से लेस है। यस सर, इक्वेशन ऑफ टेंजेंट सॉरी इक्वेशन ऑफ नॉर्मल इन पैरामेट्रिक फॉर्म बता सकते हो? I'm sure we'll replace x1 with a cos theta and y1 with b sin theta. So it would be ax by cos theta minus by sin theta is equal to a squared minus b squared. स्लो फॉर्म में नॉर्मल के इक्वेशन का डेरिवेशन कैसे किया होगा? आई डोंट नो। जो पैरामेट्रिक फॉर्म में नॉर्मल है इस लाइन का स्लोप इन टर्म्स ऑफ थीटा आ जाएगा। यस सर। तो पैरामेट्रिक फॉर्म में नॉर्मल का जो स्लोप है वो a अपॉन बी टेन थीटा आ रहा है, तो टेन थीटा का वैल्यू बी एम अपॉन ए हो गया। yes, यहां sir. से ट्राइंगल बना के साइन थीटा एंड कॉस थीटा का वैल्यू फाइंड कर लेंगे। yes, sir. और ये इन टर्म्स ऑफ m आ जाएंगे, उन वैल्यूज को यहाँ पुट कर लेंगे तो सारा कुछ इन टर्म्स ऑफ m आ जाएगा। yes, और sir, वो इक्वेशन आ जाएगी। अब यहाँ पे बस ये ध्यान रखना है कि एक तो ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर आ रहा है तीनों ही नॉर्मल में,
दूसरा ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर अगर न्यूमरेटर में है तो डिनोमिनेटर में ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर है, और बी स्क्वायर के साथ एम स्क्वायर है, प्लस बी स्क्वायर आता है रूट में, और नॉर्मल में ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर एम स्क्वायर आता है रूट में। मैक्सिमम फोर नॉर्मल्स कैन बी ड्रॉन। अब इसका एक्सप्लेनेशन क्या कि ये जो जैसे अपन बोलते हैं कि लेट्स से गिवन पॉइंट बी अल्फा कॉमा बीटा, तो इस पॉइंट से ड्रॉन नॉर्मल की इक्वेशन फाइंड करने के लिए अच्छा तुम बताओ कि जैसे एक एलिप्स है और एलिप्स के आउटसाइड एक पॉइंट है अल्फा बीटा, तो इससे जो टू टेंजेंट्स बनेंगी इनकी सेपरेट इक्वेशंस फाइंड करने का मेथड क्या है? SS1 is equal to T2. वो तो pair of tangent हो गया, separate equation. Yes, we take a general form of the tangent and general form meaning point form, slope form or parametric form. A slope form and we put the value of alpha and beta. Correct. And then we can get a quadratic. तो same method normal find करने का भी है, exactly same method है normal find करने का कि we'll take equation of normal in slope form. This line passes through alpha comma beta. That means beta is equal to m alpha plus minus a square minus b square m upon root over a square plus b square m square. Yes, sir. So इसको, on solving this, we'll get values of m. हाँ, upon solving this, देखो समझ आ रहा है क्या कि we'll get our degree 4 equation in terms of m. I'm so how? Okay, sir, got it. ठीक है ना? Cross multiply किया और फिर transfer पहले transfer किया फिर cross multiply करके squaring किया तो अभी degree 4 बन रहा है. Therefore maximum इस degree 4 की equation के maximum 4 real and distinct roots आ सकते हैं. That means maximum 4 normals can be drawn from a given point. और let's say मान लो वो point जो है वो a वो PQRS है जिनसे 4 normals नहीं जो given point है उसको तो अपन ने a मान लिया. अब diagram में तो थोड़ा मुश्किल हो जाएगा मुझे बनाना. जैसे ऐसा कुछ मान लेते हैं अभी कि ये ellipse है और कोई एक particular point यहाँ पे कुछ है और लेट्स से कि ये एक ऐसा पॉइंट है जिससे कि हम 4 नॉर्मल्स ड्रॉ कर पा रहे हैं. तो एक नॉर्मल यहाँ पे है, एक मान लो यहाँ पे बना लिया और तो डायग्राम में कोई ढंग से बनेगा नहीं, बट मान लो एक यहाँ पे बना लिया और एक कुछ इस तरह से है. तो दीज 4 पॉइंट्स आर कॉल्ड को नॉर्मल पॉइंट्स. जो हमने पैराबोला में डिस्कस किया वही सेम है. वहां पे डेफिनेशन में लिखा था इफ नॉर्मल्स एट 3 पॉइंट्स पी क्यू एंड आर आर कॉन्करेंट देन पी क्यू एंड आर आर कॉल्ड को नॉर्मल पॉइंट्स. बिकॉज वहां पे मैक्सिमम 3 नॉर्मल्स ड्रॉ कर सकते हैं एक पॉइंट से. इन दिस केस 4 नॉर्मल्स ड्रॉ कर सकते हैं. तो इफ नॉर्मल्स एट पी क्यू आर एंड एस आर कॉन्करेंट देन दीज पॉइंट्स आर कॉल्ड को नॉर्मल पॉइंट्स. बट वहां तो क्या क्यूबिक बन रहा था, कैलकुलेशन रिलेटिवली सिंपल थी और एक सिंपल रिजल्ट भी आ गया था कि T1 plus T2 plus T3 is equal to 0. यहाँ पे degree 4 का equation है और कोई symmetric result नहीं आता. तो इसका analysis JEE ने कभी पूछा नहीं है. Only parabola, मतलब सिर्फ ये पूछ सकता है equation कि find equation of normal whose slope is this, या फिर find equation of normal at point this, इस तरह की चीजें. ज़्यादा detail में कभी पूछेगा नहीं. Yes sir.
क्या किया इस क्वेश्चन में? अच्छा, I took the Linus y is equal to mx plus minus the constant and I was comparing that to the given line. Correct है कि slope का value question के according minus 2 है and given ellipse is x square by 2 plus y square by 1 is equal to 1 तो a square b square मिल गया. Normal का slope form में equation लिख लेंगे. तो k का वैल्यू प्लस माइनस 2 बाय रूट 6 आ गया. कैसे सॉल्व करेंगे क्वेश्चन? Yes, the equation, I got 9x plus 4y is equal to 5. We'll use the point form. But point form में अपन को equation याद बतनी नहीं है, अपन derive कर लेंगे exam में. Yes, sir. और वो method क्या होगा कि equation of tangent लिखेंगे? Yeah, which will be that is 3x by 18 plus 2y upon 8 equals to 1. Yes, sir. Now we'll find the slope. And y is equal to mx plus a square minus b square. Where m is minus वैसे, 1 वैसे भी कर सकते हो. करेक्ट है, वैसे भी कर सकते हो. इस स्लो फॉर्म में नॉर्मल का इक्वेशन यूज कर लिया. अभी इसके परपेंडिकुलर लाइन लिखा एंड दिस लाइन इज पासिंग थ्रू. Yeah, and then we'll get the value of k. अच्छा, जो तुमने बोला ना उसमें एक प्रॉब्लम है. उसमें क्या कि अगर तुमने y equals to जैसे स्लोप फाइंड कर लिया, अब y equals to mx plus minus root over वाला फॉर्मूला यूज करोगे तो फिर प्लस और माइनस यानी कि टू आंसर्स आएंगे. No, I did not do that. तो तुमने भी क्या किया इसके बाद? ये पॉइंट से ही पास कराया क्या? Yes, sir. हाँ, फिर ठीक है. तो ये हो गया 18 माइनस 8 इक्वल्स टू के. हमारा आंसर तो कुछ डिफरेंट आ रहा था क्या? यस, आई एम जस्ट चेकिंग माय मिस्टेक. ओके सर, आई फाउंड इट. I accidentally took it as plus 8y by 2. Okay.
foot of normal means point at which the normal the line is normal. Yes, sir. So we'll simultaneously solve both the equations. We'll solve करने में अब मैंने डायग्राम इसलिए बनाया कि you will get two points. तो फिर how will you decide yes, that sir. Which point is acceptable? So yes, sir. अच्छा we'll okay we'll take the slope form of the equation and then compare the two values. तो point कैसे आएगा फिर slope form से? Okay, sir. Yeah. We'll use point form of the normal. Okay, and then we'll compare to the given one. सेम मेथड हमने पैराबोला में भी डिस्कस किया था बट पैराबोला में और सिंपल हो गया था. पैराबोला में इफ स्टैंडर्ड पैराबोला इज गिवन स्टैंडर्ड फर्स्ट पैराबोला देन वी कैन डायरेक्टली से दैट पॉइंट ऑफ नॉर्मल या फुट ऑफ नॉर्मल इज ए एम स्क्वायर कॉमा माइनस टू ए एम बिकॉज इन केस ऑफ पैराबोला एम प्लस इन केस ऑफ नॉर्मल ऑफ द पैराबोला एम प्लस टी इक्वल टू जीरो आता है. बट यहाँ हमने ऐसे कोई रिलेशन फाइंड किया नहीं है तो इन दिस केस अपन ये वाला मेथड यूज कर लेंगे.
Sir, we can find the equation of the normal and parametric form. And with that equation, we'll get the points of A and B. And the midpoint of A and B would also be the midpoint of origin and B, and that way we can find the locus. Midpoint wala points correct hai, but abhi in this case since axis are coordinate axis, to directly point P ka x coordinate A ka hi x coordinate ho jayega. Achha, yes sir, yes sir. So AH upon A square minus B square the whole square plus correct. Yes sir, and I will add the squares of both of them, which would be equal to 1. So ye locus aa jayega. Yes sir. और तो कोई नॉर्मल पे कोई एक क्वेश्चन था, पता नहीं कहाँ गया. हाँ ये
Could you explain the question? I didn't understand. P and Q are corresponding points. Corresponding points क्या होते हैं कि if point P is on the ellipse and that is A cos theta comma B sin theta, then its corresponding point is on its auxiliary circle and that point is A cos theta comma A sin theta. I'm sorry, I'm now able to hear. इन दिस केस क्वेश्चन है तो मेंशन किया नहीं, बट हमने जो डायग्राम बनाया है, हमने ए ग्रेटर देन बी मान के डायग्राम बनाया, तभी पॉइंट को ए कॉस थीटा इज सेंटर लिया है. एंड इफ ए इज ग्रेटर देन बी, देन ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर इज ए स्क्वायर ई स्क्वायर. तो वाई का वैल्यू एक्स टेन थीटा पुट किया तो टेन यानी कि साइन अपॉन कॉस, तो ये एक्स अपॉन कॉस ही हो गया. अच्छा उसका भी यूज नहीं आया, और भी सिंपल हो गया, इसको मत ही लिखो. देखो ये बन रहा है a प्लस बी कॉस थीटा, a प्लस बी साइन थीटा. है ना कैलकुलेशन समझ आई क्या? y का वैल्यू x tan थीटा पुट करना है फर्स्ट इक्वेशन में, तो दोनों साइड से a माइनस बी का फैक्टर कैंसिल हो जाएगा. So my net was lagging. Could you explain it again in brief? First, we have written equation of normal at point P in parametric form. Yes, sir. C is center of the ellipse. That means 0, 0. And point Q is
a cos theta comma a sin theta. Yes, sir. We can try it equation of CQ, and this is y equals to x tan theta. Yes, R is intersection point of these two lines. तो हमने इन दोनों लाइन को सॉल्व किया. सॉल्व करने के बाद आर वाला पॉइंट का कैलकुलेशन करके ये आ गया. एंड क्वेश्चन ने बोला वी हैव टू फाइंड डिस्टेंस CR. C is 0, 0, R is this. तो डिस्टेंस CR A plus B आ गया. Yes, sir. Got it. I'm sorry, in this case, the two solutions of the normal should be should give the P and Q, right? Two solutions of what? The normal equation. Like it would give two roots. You have written equation of normal in terms of theta or in terms of slope or what? In terms of slope. No, but normal is at point P theta and we have to find cos theta. So we'll write equation of normal in terms of theta. That means in terms of parametric form. Okay, yeah. Yes, sir. So this is a square x. Chalo, abhi apan pehle in terms of kaise kar lo kaise to calculation to karni padegi. So ax upon cos theta minus by upon sin theta equals to a square minus b square. ठीक है. Now this line is passing through a cos 2 theta comma b sin 2 theta. Yes, sir. इससे पास किया तो ये बन जाएगा 14 cos 2 theta upon cos theta minus 5 sin 2 theta upon sin theta equals to 9. यहाँ से cos theta का वैल्यू फाइंड करना है. तो ये तो कैलकुलेशन भी आई थिंक सिंपल ही है कि 14 2 cos squared theta minus 1 minus 10 cos theta upon cos theta equals to 9. ठीक है कैलकुलेशन. यस सर. इसके भी फैक्टर्स बन रहे हैं? नो सर. एक बार चल.
I'm no sir. I'm sorry, it would be plus. फैक्टर्स लेने की बन रहा है थ्री प्लस माइनस इलेवन अपॉन ट्वेल्व आ रहा है ना, प्लस साइन यूज किया तो हो गया फोर्टीन बाय ट्वेल्व रिजेक्टेड, माइनस साइन यूज किया तो हो गया माइनस नाइन बाय ट्वेल्व, तो कॉस थीटा का वैल्यू माइनस टू बाय थ्री आ रहा है। ठीक है यस सर। तो ये अपना नॉर्मल्स तक का पोर्शन कंप्लीट है। अभी इसमें है प्रॉपर्टीज ऑफ इलिप्स और ये चैप्टर भी कंप्लीट है। इलिप्स चैप्टर जो है वो पैराबोला के कंपैरिजन में रिलेटिवली शॉर्ट ही है, तो अपन नेक्स्ट क्लास में प्रॉपर्टीज लिखेंगे, प्रॉपर्टी पे बेस्ड क्वेश्चन और कुछ मिसलेनियस क्वेश्चन जिसमें मिक्स कंसेप्ट यूज हो रहे हैं वो वाले क्वेश्चन करेंगे। ठीक है। यस सर। और होमवर्क में एक तो पैराबोला का टू बी कर लेना। आई थिंक अपना जो नेक्स्ट क्लास है वो हो सकता है मेरा नेक्स्ट क्लास नेक्स्ट वीक ना हो बिकॉज मैं लीव पे हूँ, तो एलिप्स में इन चैप्टर वन दिया था ना, आई थिंक जितने भी हैं सारे कर लेना, या इन चैप्टर टू और थ्री कर लेना, फोर में हो सकता है प्रॉपर्टी बेस्ड क्वेश्चन होंगे एंड एक्सरसाइज वन ए एलिप्स का। यस सर गॉट। बाय सर। थैंक यू सर। ओके चलो बाय।